हे एवरीवन, आप सभी को सुबह की राम राम। तो इस टाइम आई हूँ मैं अपने खेत में आलू खोदने। और घर में तो ना बहुत ज़्यादा ठंड है क्योंकि हवा चल रही है। और जो हमारा घर है ना वो बिल्कुल चोटी पे है जहाँ से चारों तरफ की हवा चलती है। तो वैसे आज शट डाउन भी है और लाइट भी नहीं है। और यहाँ देखिए ना, जो बड़े बड़े आलू है ना वो सारे सड़े हुए हैं, ये देखो। और छोटे छोटे, कुछ छोटे छोटे ही यहाँ बचे हैं। और तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं जाऊँ खेत में, क्योंकि खेत में हवा भी नहीं होती उतनी और काम भी चल पड़ेगा और हवा से भी बच जाएंगे। वैसे तो अनाज आया है ना कटने को, जैसे झालरा मंगजीरी कुछ काटने को है। और यहाँ पीछे, मेरे पीछे जो पटली है उसमें सोयाबीन है, लेकिन मौसम खराब होने की वजह से ना अनाज गीला है तो हम नहीं काट सकते उसको क्योंकि सड़ने का डर होता है। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आलू ही खोद लूं। और तो आई मैं आलू खोदने। तो ये देखिए ना, इस तरह के आलू है सिर्फ फुले हुए, ये देखो, कुछ बड़े छोटे। तो अभी इतने ही खोदे मैंने। बेला रहना में ना ठीक नहीं लगता है। और वैसे भी आज लाइट ना होने के कारण घर में दुबकना भी ठीक नहीं है क्योंकि टीवी भी नहीं देख सकते और मोबाइल भी ज़्यादा नहीं चला सकते क्योंकि बैटरी भी बचानी होती है। लाइट का कोई भरोसा नहीं कब आए। तो ये देखो हमारे आलू तो मतलब इतने ज़्यादा अच्छे तो नहीं है क्योंकि सड़ चुके हैं बरसात के कारण ना। तो बरसात ने तो आप सभी को पता है क्या क्या तितर बितर करके रखा है बरसात में। तो जो हमारा आलू का सीजन होता है ना खोदने का, तो वो यही वाला सीजन होता है। तो दूसरे सालों की अपेक्षा इस साल जो हमारे आलू है ना वो अच्छे नहीं है, मतलब सड़े हुए हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो कुछ ही हम तो इसलिए खोद रहे हैं हम ना। तो एक बात मैं बताना चाहती हूँ आप सभी से ना। और ये देखो मेरा टिक्का, क्योंकि शाम को शरद पूर्णिमा थी तो उस टाइम पूजा के टाइम लगाया था मैंने ये। और वीडियो तो मैं शाम को अपलोड करूँगी। तो हमारे पहाड़ी कल्चर में पता क्या होता है, आदमी कितना भी पढ़ा लिखा हो लेकिन अपनी ज़मीन से वो जुड़ा ही होता है। अब तो आप सभी जानते हैं कि हिमाचल कितना हाई एजुकेटेड स्टेट बन चुका है। तो हर गांव में मतलब हाई एज हाई एजुकेटेड पर्सन ही मिलेंगे, वो चाहे लेडीज़ हो वो चाहे जेंट्स हो। तो सारे ही पढ़े लिखे हैं लेकिन फिर भी वो घर में जब आते हैं तो वो काम करते हैं, ऐसे काम करते हैं ना जैसे हमेशा मानो कि वो घर में ही रह रहे हैं। तो हमें अपने पहाड़ी होने पर ना बहुत गर्व होता है क्योंकि हमारे अगर जॉब भी ना हो ना फिर भी बाग बगीचे और हमारे खेतों से ही लोग पूरा सुखी जीवन बिता सकते हैं। लेकिन इसके लिए हाँ मेहनत तो करनी पड़ती है, मेहनत तो हर जगह करनी पड़ती है। लेकिन अगर किसी ने बचपन से अपने खेतों को बाग बगीचों को देखा हो ना, फिर उसके लिए उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हम अपने बच्चे को जब शहर से वो घर आए, गांव आए, तो वो तो हम अपने बाग बगीचे का विज़िट उनसे करवाएं और उनके सामने हम काम करें। अगर वो इंटरेस्टेड हो काम करने में तो उससे काम करवाएं ताकि जो भविष्य में है ना हमारा जिम्मेदारी भी कायम रहे। भले वो खुद ना कर सके और उसे करवाने के लायक भी रहे। और औरों से वो तभी काम करवा सकता है अगर उसने खुद देखा हुआ हो। तो बस बाकी क्या बताऊं मैं, अब मैं करती हूँ काम शुरू। तो फिर से खोदने का थोड़ा सा ही रहा है मेरा ये वाली पटली। और तो लेती हूँ आप सभी से विदा। टेक केयर, कीप स्माइलिंग, बाय बाय।